as revenue, roads and building, state legislature, social welfare, minority welfare, tribal welfare, women, child and disabled welfare, backward classes welfare, civil supplies, excise, sports, youth services, and tourism and culture, sir. Sir, to begin with, on revenue, registration and relief, sir. सर, मैं ये बात आपसे कहना चाहता हूं कि जब हम रेवेन्यू और रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो इस हकीकत से कोई इनकार नहीं कर सकता कि सबसे ज़्यादा अगर ज़मीनात गई हैं तो वो मुसलमानों की ज़मीनात गई थी। आज़ादी के बाद से लेकर आज तक इनाम एबॉलिशन एक्ट हो या जागीर एबॉलिशन एक्ट हो, एग्रीकल्चरल सीलिंग एक्ट हो या अर्बन लैंड सीलिंग एक्ट हो, और इन सारे कानून के ज़रिए हज़ारों नहीं लाखों एकड़ से मुसलमान अपनी ज़मीनात से महरूम हुए और ऐसे तबाह बर्बाद हुए जो कल तक जागीरदार या इनामदार कहलाता था। सुबह का सूरज निकला और उसकी जागीरें लुट गईं, उसके मनसब लुट गए, इनाम लुट गया, महलात वीरान हो गए और वो साइकिल और रक्षा या बंडी ढकेलने पे मजबूर हो गया। ऐसे इन हालात के बाद मुसलमान उठने की कोशिश करता रहा और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अपनी मौसर नुमाइंदगी के ज़रिए वो मायूसी के शिकार मुसलमानों के दिलों से मायूसी को मिटाने की एक भरपूर कोशिश की। ऐवानों में उनके हक के लिए जिद्दोजहद करने लगी और उनके नाइंसाफ़ी पर आवाज़ उठाने लगी। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की अपनी एक तारीख़ है कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने कभी इजहार हक से मुंह नहीं मोड़ा। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने कभी भी अपनी जिम्मेदारियों से मुंह नहीं मोड़ा, इस बात की परवाह नहीं की कि उसको क्या मिलता है, लेकिन अपनी जिद्दोजहद को जारी रखा। और यही जिद्दोजहद थी कि मेरे मरहूम सदर और मेरे वालिद सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी आंध्र प्रदेश की असेंबली में 1960 के दहे में दाखिल हुए, तन्हा आए थे, और उनकी जिद्दोजहद थी और उनकी कोशिशें थीं कि आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साथ अराकीन असेंबली तेलंगाना असेंबली में मुसलमानों की मसाइल की नुमाइंदगी कर रहे हैं और इख्तिदार तक मुसलमानों के मसाइल को पहुंचाने की एक भरपूर कोशिश कर रहे हैं। ये सिर्फ ज़बानी जमा खर्च नहीं बल्कि एक हकीकत है कि हम कोशिश कर रहे हैं। और जब मैं रेवेन्यू और ज़मीनात की बात करता हूं तो स्पीकर साहब, मैं हुकूमत की तवज्जो इस बात पर ज़रूर लाना चाहता हूं कि औकाफी ज़मीनात आज कई तबाह बर्बाद हो रही हैं और बार बार मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन औकाफी ज़मीनात की जो तबाही के बारे में जिक्र करती रही। खैर, वो एक लंबी बहस है, मैं बड़ी बहस में गए बगैर सिर्फ मुख्तसरन ये कहूंगा कि कई मौकूफा जायदादों का डिस्प्यूट गवर्नमेंट से है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट से है, और इस डिस्प्यूट की वजह यह है कि माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट का वजूद 1980 के दहे में आया और उसके बाद में ये रेवेन्यू, उससे पहले सारी ज़मीनात चाहे वह एंडोमेंट की होने दीजिए चाहे वो वक्फ की होने दीजिए, रेवेन्यू डिपार्टमेंट इन ज़मीनात को देखता था। 1980 के दहे के बाद में जब एंडोमेंट की लैंड, टेम्पल लैंड्स एंडोमेंट को दी गई और फिर दरगाहों की लैंड वक्फ बोर्ड के हवाले की गई, तो उस वक्त बराबर से उसमें जो भी एंट्रीज करनी थी नहीं हुई, और उसकी वजह यह है कि कई औकाफी जमीनात को, दरगाहों के जमीनात को गवर्नमेंट लैंड कहा जाता है। तो मैं हुकूमत से पुरजोर अपील करूंगा और मुतालबा करूंगा कि ये जो एक डिस्प्यूट जो गवर्नमेंट लैंड और वक्फ लैंड्स में है, इसके लिए आप बिठाकर कोई तस्वीया करिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि गवर्नमेंट लैंड डिक्लेयर होने के बाद 80 से लेकर आज तक कई सरकारी दफातर आ गए या उस पर कोई कंपनीज आ गई या हुकूमत ने उनको किसी मल्टीनेशनल कंपनीज को अलॉट किया है और उन्होंने अपने सरगर्मियों का आगाज किया है, तो मैं हरगिज़ व ख़तई ये मुतालबा नहीं करूंगा
کہ ان سرگرمیوں کو روکا جائے یا ان سے زمینات واپس لی جائیں یا پھر ان کو جو دیا گیا ہے اس کو روک لگا دیا جائے. میں یہی کہوں گا کہ کوئی قابل قبول حل تلاش کیا جائے اور اس حل کے ذریعے جو کچھ بھی ہوتا ہے رقم ہو یا کچھ بھی اس کا حصہ پیسہ ہو وقف بورڈ کے حوالے اگر کرتے ہیں تو وقف بورڈ بھی اچھے سے کام کرے گا. یہ ایک مطالبہ میں بار بار رکھ رہا ہوں, امید کرتا ہوں کہ حکومت اس پر سنجیدگی سے غور کرے گی. اور دوسرا میرا مطالبہ اس وعدے کو یاد دلانا ہے جو وعدہ اس ایوان میں کیا گیا تھا. میں نے آج سے 4 برس پہلے مطالبہ کیا تھا, بعد میں پھر 2 برس بعد بھی کیا, لاسٹ سیشن میں بھی کیا کہ پرانے شہر میں ایک رجسٹریشن آفس کے قیام کی ضرورت ہے. اس پر اعلان کیا گیا تھا کہ ہاں ضرور ہم پرانے شہر میں بلہ گڑے میں ایک رجسٹریشن آفس لائیں گے. محترم سپیکر صاحب, اعظم پورے میں ایک رجسٹریشن آفس ہے اور اس کے بعد پرانے شہر میں اگر اپنے میرج کا رجسٹریشن کروانا چاہتے ہیں تو رجسٹریشن آفس نہیں ہے. اور اگر پھر ہم اپنے زمینات کا رجسٹریشن کرانا چاہتے ہیں تو پرانے شہر کے بڑے حصے میں نہیں ہیں. تو حکومت نے ہمارے اس مطالبے پر پازیٹو ریسپانس دیا اور کہا کہ ہاں بلہ گڑے میں ایک رجسٹریشن آفس کا قیام عمل میں لایا جائے گا. تو میں اس وعدے کو یاد دلاتے ہوئے پھر سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس رجسٹریشن آفس کا قیام عمل میں لائیے. چھوٹی سی بات ہے حکومت کے لیے, کوئی بڑی بات نہیں ہے. اور میں اس کے ساتھ ساتھ ریونیو کے تعلق سے یہ بھی بات کہوں گا کہ میں کے ٹی آر صاحب کا ممنون ہوں, مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے مطالبے پر چیف منسٹر صاحب سے جب ہم نے نمائندگی کی تھی تو چیف منسٹر صاحب نے کے ٹی آر صاحب کو ذمہ داری دی تھی کہ پرانے شہر میں قبرستانوں کی زمین کم ہو رہی ہے. تو ہم نے حضرت فقیر ملہ کی اس وقت عارضی کے تعلق سے رنگا ریڈی میں جو زمین ہے اس کی نشاندہی کی تھی تو فوراً چیف منسٹر صاحب کی ہدایت پر کے ٹی راما راؤ صاحب نے رنگا ریڈی کلیکٹر کو بول کر 33 ایکڑ آراضی مسلم میتوں کے تدفین کے لیے قبرستان کے لیے وہ زمین دلا دی اور 18 ایکڑ اس میں سے دینی ہے. اگر 18 ایکڑ بھی مل جاتی ہے تو مکمل وہ پوری 50 ایکڑ زمین مل جائے گی, کیونکہ شہر میں حیدرآباد میں سب سے بڑا مسئلہ ہے تو میتوں کے تدفین کا مسئلہ ہے. تو میں پھر سے چیف منسٹر صاحب سے اس میں مزید ایک نمائندگی کرنا چاہتا ہوں, ایک درخواست پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جو زمین دی گئی ہے اس میں چٹان ہے, پہاڑ ہے. آپ ایک ماڈل پورے ڈسٹرکٹس میں قبرستان شمشان ڈیولپ کر رہے ہیں, کچھ تھوڑی سی رقم اگر آپ اس فقیر ملہ کے رنگا ریڈی کے اس قبرستان کو اگر دیں گے تو یہ قبرستان کی پہاڑوں کو چٹانوں کو توڑ کر ایک خوبصورت ایک ماڈل قبرستان بنایا جا سکتا ہے. تو میں امید کروں گا کہ حکومت اس میرے مسئلے اٹھائے ہوئے مسئلے پر ضرور یہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اور رجسٹریشن ڈپارٹمنٹ کے اور اوقافی زمینات کے تعلق سے میں نے جو کہا ہے اس پر ضرور سنجیدگی کے ساتھ غور کرے گی. اور پھر میں آگے بڑھتے ہوئے محترم اسپیکر صاحب آپ کو ضرور یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ لوگ آج سوال کرتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین نے کیا کیا اور مجلس کی نمائندگی کے بعد مجلس نے کیا حاصل کیا. تو میں ان لوگوں کو جواب دینا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین ہی تھی جس کی نمائندگی پر ملک میں پہلی مرتبہ وزارت اقلیتی بہبود قائم کی گئی. مجلس کی نمائندگی پر ملک میں پہلی مرتبہ اقلیتی بہبود کا علیحدہ بجٹ آندھرا پردیش میں بنایا گیا. مجلس ہی کی نمائندگی پر مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کا قیام عمل میں لایا گیا. 1975 میں مجلس ہی کی نمائندگی پر اردو اکیڈمی کا قیام عمل میں لایا گیا. یہ اس بات سے کوئی انکار نہیں کرے گا کہ مجلس اتحاد المسلمین کی ہی نمائندگی اور جدوجہد کا نتیجہ ہے کہ مسلمانوں کو 4% تحفظات فراہم ہوئے. مجلس اتحاد المسلمین ہی کی جدوجہد ہے. آنریبل اسپیکر سر, جب میں یہاں پہ کھڑے ہو کر اقلیتی بہبود کی اگر بات کرتا ہوں تو مجھے خوشی ہوتی ہے اس بات پر کہ میں 1999 میں پہلی مرتبہ ایوان میں داخل ہوا تھا, اور جب ایوان میں داخل ہوا تو اقلیتی بہبود مائنورٹیز کا بجٹ جو سپینڈ ہوتا تھا وہ سنگل ڈیجٹ میں تھا. چاہے تیلگو دیشم حکومت ہو یا کانگریس ہو تو سنگل ڈیجٹ میں تھا. لیکن ہم نے جدوجہد کی
اور بار بار ایوان میں اٹھ کر اقلیتوں کے حق کی لڑائی لڑی, مسلمانوں کے واسطے لڑائی لڑی, اور اس کا نتیجہ کہ میں کہوں گا کہ میرے پاس پورے فگرز ہیں جس کے ذریعے میں بتا سکتا ہوں کہ میں ایمائم لیجسلیٹر پارٹی کا فلور لیڈر 2004 میں بنا, اور جب 2004 میں بنا تو اس وقت مائنورٹیز کا بجٹ صرف 36 کروڑ تھا, 36 کروڑ تھا. اور آج ہماری مسلسل جدوجہد کا نتیجہ کہ مائنورٹیز کا بجٹ ریاست تلنگانہ میں 2200 کروڑ تک پہنچ گیا. یہ ہماری جدوجہد ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں کہوں گا کہ تلنگانہ ریاست کی بی آر ایس جو سابقہ میں ٹی آر ایس تھی, اس حکومت کی دیانتداری کی ایک نشانی ہے, ثبوت ہے کہ وہ مسلمانوں کی بھی ترقی و خوشحالی چاہتی ہے. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ مرکزی حکومت گورنمنٹ آف انڈیا اپنے بجٹ میں اقلیتوں کے بجٹ کو بڑھانے کے بجائے 40% کم کر دیتی ہے. ارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں, مجھے جو لوگ اس آنکھ سے دیکھتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں, تو میں ان سے کہنا چاہتا ہوں ہاں میں مسلمان ہوں, لیکن میں ہندوستانی ہوں, میں بھارت کا سٹیزن ہوں, میں انڈیا کا سٹیزن ہوں. اور کوئی بھی ملک, کوئی بھی ریاست, کوئی بھی شہر, کوئی بھی گاؤں, کوئی بھی ایک گلی یا کالونی اس وقت تک ترقی یافتہ نہیں کہلائی جا سکتی جب تک کہ اس ملک, اس ریاست میں رہنے بسنے والے ہر شہری کو ترقی کا حصے دار نہ بنایا جائے, ہر شہری کو خوشحالی میں شامل نہ کیا جائے, ہر شہری کو اپنی جان و مال کی حفاظت کی اطمینان نہ دیا جائے. آج اگر ایک طرف مرکزی حکومت اقلیتوں کا بجٹ کم کرتی ہے تو دوسری طرف آج اقلیتیں اپنے آپ کو اس ملک میں غیر محفوظ محسوس کرتے ہیں. نہیں معلوم کہ کب ان کو لوچ لیا جائے گا, نہیں معلوم کہ کب ان کو مارا جائے گا, نہیں معلوم کہ کب ان کو پیٹا جائے گا, نہیں معلوم کہ کب ان کے گھروں کو گرا دیا جائے گا بلڈوزروں کے ذریعے, نہیں معلوم کہ کب ان کی عزت و عصمت کو بازاروں میں نیلام کر دیا جائے گا. لیکن میں آج کہہ سکتا ہوں مجلس اتحاد المسلمین اور بی آر ایس اور چندر شیکھر راؤ صاحب جیسے چیف منسٹر کی وجہ سے مسلمان محفوظ ہے. اس کو فکر نہیں ہے, نہ اپنے گھر کی فکر ہے, نہ اپنے بچوں کے مستقبل کی فکر ہے. لا اینڈ آرڈر ہے ہمارے پاس, یہاں پہ حکومت ہو ایک نظر سے دیکھتی ہے, چاہے ہندو ہو, مسلمان ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو. میں مسلمان لیڈر ہوں, مسلمانوں کے مسائل اٹھاتا ہوں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں میرے ہندو بھائیوں کے مسئلے کو نہیں اٹھاؤں گا. نہیں, مجلس اٹھاتی ہے, سب کے اٹھاتی ہے, ایس سیز کے مسئلے کو بھی اٹھاتی ہے. میں اس ایوان میں یاد دلانا چاہتا ہوں, ابھی مجھ سے پہلے نائک صاحب نے تقریر کی اور بنجارہ بھون کے تعلق سے کہا, آنریبل اسپیکر سر, میں سب سے پہلا آدمی تھا اس ایوان میں کھڑے ہو کر کہا کہ بنجارہ ہل ہے, بنجاروں کے نام پہ بنجارہ ہل میں بنجاروں کا بھی ایک بھون بننا چاہیے. مجلس نے کہا تھا. ارے ہم مجلسی ہے, چیف منسٹر صاحب پر جا کر ہم نے کہا کہ لال دروازے کی مندر کے لیے 20 کروڑ روپیہ دیجیے. مجلسی ہے جس نے کہا کہ شیوراتری کے وقت ہمارے ہندو بھائیوں کو چھٹی دینی چاہیے. جب عید کے بعد چھٹی کا اعلان کیا گیا وہ ہم ہی تھے. ہم کو یہ کہہ کر بدنام کیا جاتا ہے کہ ہم صرف مسلمانوں کی بات کرتے نہیں, ہم سب کی بات کرتے ہیں. ہم مسلمان کی بات اس لیے کرتے ہیں کیونکہ گوپال سنگھ کمیشن ہوں دو, رنگناتھ مشرا کمیٹی ہوں دو, کنڈو کمیٹی ہونے دو یا سچر کمیٹی ہونے دو, سب نے کہا کہ مسلمان پچھڑا ہوا ہے, پیچھے ہے, آخر ہے. ایک پبلک ریپریزنٹیٹو کے حساب سے, ایک ایم ایل اے کی حیثیت سے میری ذمہ داری ہے کہ جو پیچھے ہے میں اس کو آگے لاؤں. اور جب مسلمان آگے آ جائے گا تو اگر کوئی پسماندہ طبقہ یا کوئی ہندو یا کوئی سکھ یا عیسائی پیچھے رہے گا تو اکبر الدین اویسی کی زبان ہے
कि अकबरुद्दीन ओवैसी मुसलमान के लिए नहीं लड़ेगा, बल्कि वो पीछे आने वाले हिंदू के लिए लड़ेगा, ईसाई के लिए लड़ेगा, सिख के लिए लड़ेगा, उनको आगे बढ़ाने के लिए। हम ये चाहते हैं, हमारा ये काम है। और मोहतरम स्पीकर साहब, मैं आपके जरिए ये भी बात जरूर लाना चाहता हूं कि आज 2200 करोड़ अक़लियतों का बजट है और साल 2022 और 23 में 1724.69 का ऐलान बजट एस्टीमेट में हुआ। मुझे फख्र है, जो लोग कहते हैं कि मजलिस ने क्या किया, उनसे कह रहा हूं, और फख्र के साथ मैं हुकूमत का शुक्रिया अदा करूंगा कि बजट एस्टीमेट में 1724.69 था, एक्सपेंडिचर आज की तारीख तक 1826 करोड़ हो चुका है। मैं हुकूमत का शुक्रिया अदा करता हूं इसके लिए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन लड़ती है, झगड़ती है, तो लड़ेंगे तो किससे लड़ेंगे? अरे हम आपको अपना समझते हैं, इसलिए आपसे लड़ते हैं, अच्छे काम के लिए तनकीद भी करते हैं। जब से तेलंगाना तश्कील हुआ, सर आंध्र प्रदेश जब बना था तो उस वक्त 350 करोड़ का माइनॉरिटीज का बजट था। 2014 में तेलंगाना की तश्कील हुई, सो 1030 से अक़लियतों के बजट का आगाज हुआ। 1030। आप बताइए कि 2004 में क्या था? 2004 में 34 करोड़ था, और फिर 10 साल में तेलंगाना के तश्कील के बाद 1030। 2015-16 में 1160, 2016-17 में 1200, 2017-18 में 1226, 18-19 में 1973, 19 और 20 में 1344, 20 और 21 में 1513, और 21 और 22 में 1606, और फिर इस साल अब तक जो खर्च हुआ 1826, और आने वाले साल में 2200 करोड़। मुझे यकीन है कि 2200 भी खर्च होगा। मैं ये भी बताना जरूर चाहूंगा कि 2004 में जब मैं एमआईएम फ्लोर लीडर बनकर आया, मोहतरम स्पीकर साहब, आपको सुनकर हैरत होगी कि एससी को स्कॉलरशिप थी, एसटी को स्कॉलरशिप थी, बीसीस को स्कॉलरशिप थी। एससी, एसटी और बीसीस की स्कॉलरशिप 2000 रुपये थी। तो आपको सुन के हैरत होगी, यही कांग्रेस के दौर में मुसलमान स्टूडेंट्स की स्कॉलरशिप 41 रुपीज, 61 रुपीज, 71 रुपीज। यही मजलिस थी जिसने खड़े होकर लड़कर कहा कि हमारे भी स्कॉलरशिप्स को आप बराबर के लाइए, बीसी के बराबर लाइए, और उस लड़ाई का नतीजा इसके स्कॉलरशिप बराबर के हुए। हमारी जिद्दोजहद का नतीजा कि हमने खड़े होकर कहा कि हर कमेटी, सच्चर कमेटी भी कहती है कि मुसलमान पसमानदा है, उनको ऑन पार विद एससी एसटीज। मैं शुक्रिया अदा करता हूं चीफ मिनिस्टर साहब का कि हमारे मुतालबे पर ऐवान में खड़े होकर केसीआर साहब ने ऐलान किया कि मुसलमानों की स्कॉलरशिप को ऑन पार विद एससी एसटीज करते हैं। और आज पहले 2004 में जब मैं एमआईएम फ्लोर लीडर बनकर आया तो एमबीबीएस स्टूडेंट्स के लिए कोई स्कॉलरशिप नहीं थी, इंजीनियरिंग के लिए नहीं थी, लॉ के लिए नहीं थी। हमने लड़कर वो हासिल किया, हमने लड़कर हासिल किया। लेकिन एक रैंक था, उस रैंक के बाद नहीं दी जाती थी। तेलंगाना के तश्कील के बाद, मुझे याद है, तेलंगाना के तश्कील के बाद पहली मुलाकात हुई मेरी और मेरे पार्टी के सदर असदुद्दीन ओवैसी साहब की केसीआर साहब से। तो मैंने केसीआर साहब से कहा कि साहब एक बड़ा मसला है, हमारे बच्चों को स्कॉलरशिप जो दे रहे हैं उसको एक 10,000 के रैंक के बाद नहीं दे रहे हैं। एमबीबीएस हो, इंजीनियरिंग हो,
आर्किटेक्चर हो, फार्मेसी हो, 10,000 के बाद नहीं दे रहे। तो सीएम साहब ने पूछा कि अकबर आप क्या चाहते हैं? मैंने कहा साहब हम यही चाहते हैं कि जिस तरीके से SC STs को सैचुरेशन तक देते हैं मुसलमानों को भी दे दीजिए। फौरन उसी वक्त ऐलान किया कि 10,000 नहीं, अगर 1 लाख के रैंक वाले को भी अगर दाखिला मिलता है तो उसकी फीस भी हुकूमत देगी। अरे बताओ, आज हिंदुस्तान में कहीं पर भी हुकूमत फीस नहीं देती। डॉक्टर बनने वाले को हुकूमत फीस नहीं देती, इंजीनियर बनने वाले को हुकूमत फीस नहीं देती, आर्किटेक्ट बनने वाले को हुकूमत फीस नहीं देती, फार्मासिस्ट बनने वाले को हुकूमत फीस नहीं देती, लॉयर बनने वाले को, और बहुत सारे कोर्सेज है, सारी की सारी फीस हुकूमत की जानिब से अदा होती है। क्या किसी दूसरे रियासत में यह हो रहा है? हिंदुस्तान में कहीं नहीं। आज हम फख्र से कहते हैं कि हां, हमारी नुमाइंदगी और हमारे चीफ मिनिस्टर की वजह से आज तेलंगाना रियासत में यह काम हो रहा है। न सिर्फ ये, sir, if you have to see, it was Majlis Ittihad al-Muslimin and myself who had requested Honorable Chief Minister साहब कि हमारे बच्चे बाहर जाके पढ़ना चाहते हैं। चीफ मिनिस्टर साहब ने उसी वक्त ऐलान किया कि 20 लाख रुपया ओवरसीज स्कॉलरशिप। This house would be happy to know that almost 2,500 Muslim students have gone to USA, UK, Australia and having their higher master studies. प्लेन का टिकट, हॉस्टल के पैसे, फीस, ये बताइए कौन सी रियासत में? अरे आज मजलिस फैल रही है, हमारे एमएलए बिहार में, हमारे एमएलए महाराष्ट्र में। जब हम जाके कहते हैं कि ये स्कीम्स हैं तो हर कोई हैरत से पूछते हैं आपके पास है? हां, तो हम यही उनसे कहते हैं कि मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की वजह से और केसीआर साहब की वजह से कि ये स्कीम्स रियासत तेलंगाना में है। कोई मामूली बात नहीं है। न सिर्फ तालीम के मैदान में ओवरसीज स्कॉलरशिप्स हो, एक गरीब परेशान होता है अपनी बिटिया, अपनी बेटी की शादी के लिए, कर्ज लेता है, सूद पे पैसा लाता है और फिर परेशान होता है, तो मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर सबसे पहले बच्चियों की शादी के लिए मजलिस की नुमाइंदगी पर कांग्रेस के दौर में इज्तिमाई शादियों का सिलसिले का आगाज हुआ। इज्तिमाई शादियां, राजशेखर रेड्डी साहब चीफ मिनिस्टर थे, मैं एक कमेटी में था, हम राजस्थान को गए थे। राजस्थान में हमने देखा कि इज्तिमाई शादियां हो रही थी, तो मैंने आकर बोलकर वो स्कीम को यहां पे चालू किया। इज्तिमाई शादियों में एक दूल्हा बैठने से शर्माता था। तेलंगाना के क़याम के बाद मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन ने नुमाइंदगी की और कहा कि इज्तिमाई शादियां नहीं, हम चाहते हैं कि गरीबों को कुछ पैसा दिया जाए। आज 1 लाख से ज्यादा पैसा दिया जाता है कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक में। 2 लाख कोई मामूली काम या कारनामा नहीं ऑनरेबल स्पीकर साहब। 2 लाख चिल्लर शादियां हो चुकी हैं शादी मुबारक में। ये बहुत बड़ी कामयाबी है। कल्याण लक्ष्मी में भी शादियां हुई। मजलिस पर इल्जाम लगाने वालों, मजलिस ने काम किया है, इस ऐवान में वक्त जाया नहीं किया। हमने मुसलमानों के मसाइल के लिए लड़ा है। अनीसुल गुरबा, आज इतनी बड़ी इमारत तामीर हो रही है। हुकूमत का शुक्रिया, केसीआर साहब का शुक्रिया, लेकिन अनीसुल गुरबा की लड़ाई मैं कब से लड़ रहा हूं? 2004 से लड़ रहा हूं। अनीसुल गुरबा एंडोमेंट में था, हमने एंडोमेंट से वक्फ बोर्ड को दिलाया। अनीसुल गुरबा 500 गज जमीन पे था, तो हर चीफ मिनिस्टर के दौर में 200, 400, 500 जमीन ली, और केसीआर साहब के दौर में 3000 गज जमीन हमने हासिल की और वहां पे इमारत बनाया। अरे इस्लामिक कल्चरल डेवलपमेंट की एक बिल्डिंग गंडीपेट में
10 एकड़ जमीन दी गई, यह भी मजलिस की नुमाइंदगी पर। अरे मजलिस काम कर रही है, जामे निजामिया की इमारत मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर मंजूर हुई। मजलिस की कामयाब नुमाइंदगी। जो चीज नहीं होती है, हम बोलते हैं अचलिकास को, जो माहाना तनख्वाह देते पुजारियों को, हमने कहा कि बहुत अच्छा, हम इसका इस्तेकबाल करते हैं, खैर मुकद्दम करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमने कहा कि आइम्मा और मौजनों को भी दी जानी चाहिए। हमने आइम्मा और मौजनों के लिए भी माहाना पैसे लाए और हुकूमत उनको भी दे रही है। हां, देरी होती है, आगे पीछे होता है, लेकिन मिल रहे हैं। ये एक कामयाब नुमाइंदगी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की। और काफी जायदादों की के लिए हमने काम किया। मौलाली में रैंप मजलिस की नुमाइंदगी पे मंजूर हुआ। बाबा शरफुद्दीन साहब की पहाड़ी का रैंप मजलिस की नुमाइंदगी पर काम हो रहा है। स्लो है, लेकिन हमको यकीन हो जाएगा। अजमेर शरीफ में रुबात के लिए मुतालबा हमने किया, जमीन अलॉट हो गई है, ड्राइंग्स बने हैं, परमिशन का इंतजार है। माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल्स, माइनॉरिटी रेजिडेंशियल कॉलेजेस, काम हो रहा है, हजारों बच्चे पढ़ रहे हैं, तालीम हो रही है, कामयाबी के साथ चल रही है। हां, मुझे यह बात का इकरार करते हुए कोई शर्मिंदगी नहीं कि मुझे भी यकीन नहीं था कि इतनी कामयाबी से चलेंगे, लेकिन आज मेरे उस यकीन को भी शिकस्त देकर कामयाबी के साथ चल रही है माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल्स। हमको खुशी है कि हमारे बच्चों को पढ़ने का इंतजाम हुआ। अच्छा काम है। अरे जो अच्छा होगा हम तारीफ करेंगे। रेजिडेंशियल स्कूल से आज जूनियर कॉलेजेस, जूनियर कॉलेजेस से डिग्री कॉलेज में भी जा रहे हैं। ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, but there is one concern which I want to raise, and I hope the government would make a note of this, sir. Sir, if 1,700 crores were allocated for minority welfare, sir, out of that 1,100, 1,200 are spent towards minority residential schools, 400 towards Shadi Mubarak, scholarships, overseas scholarships, pre-matric, post-matric, bankable schemes, training. All this is suffering. All this is suffering, sir. सर, मैं आपके जरिए मुतालिबा करूंगा कि इतना पैसा खर्च होने के बाद भी शिकायत क्यों है, शिकवा क्यों है कि प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं है। प्रॉपर मैनेजमेंट नीड्स टू बी डन, कि ऑल अमाउंट शुड बी इक्वली स्पेंड। बैंकेबल स्कीम फॉर लास्ट 5 years बंद है, नहीं दी गई, नहीं दी गई। इससे पहले दरखास्तें बुलाई गई, 1.5 लाख दरखास्तें आई। अब दरखास्तें तलब की गई, 2,16,000 दरखास्तें आई हैं। तो 2,16,000 दरखास्तों को क्लियर करने के लिए 2,000 करोड़ की जरूरत है। अगर मैं गलत हूं तो बोल दीजिए कि मैं गलत हूं। अगर आप हर साल थोड़े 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 देते अगर आते, सही मैनेजमेंट करते, तो आज 2,000 दरखास्तें नहीं आ सकती। मैं इसके लिए हुकूमत से मुतालिबा करूंगा कि 120 करोड़ तो आपने दिया, और एक 200 करोड़ रुपया दीजिए माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन को। 200 और 150 है, 350, 400 करोड़ अगर मिलाएंगे तो कम से कम हम करीब 50,000 लोगों को तो लोन्स के दरखास्तों को क्लियर कर सकेंगे। अगर हम 50,000 को करेंगे तो कम से कम वो खुश होंगे। अगर नहीं करेंगे तो फिर हमसे शिकायत रहेगी, हमसे शिकवा रहेगा। आज मैं बार बार ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, आई हैव बीन रिक्वेस्टिंग एंड डिमांडिंग दैट माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन should tie up with NAC, should have a tie up with NIFT. We can train the Muslim woman in the field of
fashion designing. We can train the Muslim youth under the knack. Why are we not doing this? No finances are required. Only we have to have a tie-up with them. We can have a center. Honorable panel speaker, sir, if there is no space, I am coming forward to give them the space. मेरे स्कूल में 14 स्कूल है जहां पे 15,000 बच्चों को मैं फ्री पढ़ा रहा हूं। जो लोग पूछते हैं मजलिस क्या कर रही है, बिलखुसूस वो बीजेपी वाले पूछते हैं कि मजलिस क्या कर रही है। उस पूछने वाले बीजेपी के आदमी से कहना चाहता हूं, 15,000 बच्चों को फ्री पढ़ा रहा हूं। क्या तुम्हारा मोदी एक बच्चे को फ्री पढ़ा रहा है अपने जेब से? नहीं, मैं पढ़ा रहा हूं। आओ, चैलेंज करता हूं, आओ चलो बताता हूं और दिखाता हूं। 15,000 बच्चे फ्री तालीम। कोई है हिंदुस्तान में? मजलिस क्या करी पूछते हैं। अरे मजलिस ने बात किया, हमने नफरत के नाम पे वोट हासिल नहीं किया, सोसाइटी को बांट के हासिल नहीं किया, हमने काम किया। ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, I am coming forward to lend my school buildings for vocational training, sir. Intermediate education has skill and vocational training centers. I will give you space. When the NAC had come in Old City, sir, NAC never had a building. That time I gave my school space and my school building for National Academy of Construction to function at my school, and I gave my school 3 floors for them without taking a rent, without taking a single paisa. अगर आप माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन से भी आना चाहते हैं तो आइए, हम देंगे। टी पास में हम बोल रहे हैं कि मुसलमानों को हिस्सा दो। इंक्यूबेटर्स हैं, स्टार्टअप्स हैं, गिव एन अपॉर्चुनिटी टू मुस्लिम्स। वी वांट दिस एंड आई होप दैट गवर्नमेंट would make a serious note of the demands which I am saying. Sir, इसके साथ साथ ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, मैं ये बात भी जरूर कहूंगा आपसे कि औकाफी जायदादों के ताल्लुक से, सर औकाफी जायदादें तबाह हो रही हैं, बर्बाद हो रही हैं। सर, through you I would request the government to please call for an information in last 2 years how many cases the Waqf board has lost, the reasons for they losing those cases, and how many Waqf lands has been taken away from the Waqf board. Sir, I am happy to say this कि on MIM's demand, Honorable Chief Minister Saab had agreed for a CBCID inquiry on Waqf board and Waqf board lands. Sir, it has been more than 1 year, sir. It has been more than 1 year, almost 3 years. Sir, I would like to know what is the progress of the CBCID inquiry? How many lands or how many districts were covered by CBCID? What are the findings of the CBCID? And when is the CBCID going to come with the report? मैं बेचैन हूं देखने के लिए औकाफी जमीनों को लूटने वाले लुटेरों को हाथों में हथकड़ियां और पैरों में बेड़ियां देखने के लिए मैं बेचैन हूं। और मैं बेचैन हूं औकाफी जमीन को लूटने वाले लुटेरों को जेल में जाता हुआ देखने के लिए। बहुत बेदर्दी के साथ औकाफी जमीनात को लूटा। अरे औकाफी जमीन अगर बची होती, बाकी रहती, तो हमको किसी की मदद की जरूरत नहीं, हम खुद अपने पैरों पे खड़े होके हमारी गुर्बत, हमारी मुफलिसी का खात्मा कर सकते थे। आंध्रा वालों ने तो लूटा ही लूटा, चले गए। अब सीबीसीआईडी के जरिए लुटेरों की निशानदेही होनी चाहिए। कब होगी? ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, ऑन द रिप्रेजेंटेशन ऑफ MIM sir, a GO was issued, sir. A GO was issued, sir, for all district collectors, asking them
to protect the Waqf land, sir. And almost all the districts have constituted that committee, Waqf Protection Committee. SP is there, the collector is there, members are there, and they are supposed to give every 15 days report to the Minority Welfare Department. Sir, through you, sir, I would like to ask the Honorable Minister for Minority Affairs. Sir, have you called for the reports from all the districts, sir? If not, sir, kindly call for the report from all district collectors. It is required so that we know how many encroachments are happening, how many cases we are losing. And sir, Honorable Panel Speaker, sir, through you, in that GO, I want one amendment, sir. Sir, you should also include one sentence saying that the collectors should also review the monthly rentals of Waqf properties. साहब 10-10 साल से किराया नहीं दिए वक्फ की जमीन पर बैठे हैं, और फिर किराया कितना, 100 रुपये, 200 रुपये, ये भी नहीं देते. Sir, I request through you, panel speaker, sir, the minister sahab and the government should give directions to the collectors. To every month, they should give a report and also monitor the rents which are supposed to be collected. Sir, I am coming up with good suggestions, sir. Sir, one more thing, sir. Sir, Waqf Board has an account officer. Who is supposed to appoint the account officer? The finance department. Every 2 years, 3 years, they are supposed to be transferred. That account officer is sitting there from last 15 years. Last 15 years. Sir, and we have to have an accountant in Waqf Board from where? Finance department. The one who has the knowledge of finance, TA, DA, everything, allowances, he can see. Sir, एक चपरासी की तनख्वाह 50,000 से बढ़ के हिसाब वक्फ बोर्ड में क्या है, आप बताओ. ड्राइवर की तनख्वाह है, सरकारी मुलाजिमीन की ऐसी तनख्वाह नहीं जो तनख्वाह वक्फ बोर्ड में है. मैं बार बार कह रहा हूं, वक्फ का पैसा किसका पैसा है, किसकी जागीर है? किसी की बाप की जागीर नहीं, वो अल्लाह की जागीर है, वो अल्लाह की अमानत है. और ये लोग बैठकर वहां पे लूटते हैं, एनओसीज दे देते हैं. इंक्वायरी करिए सर, इंक्वायरी करिए. मैं तड़प रहा हूं, औकाफी जमीनें तबाह हो रही है, बर्बाद हो रही हैं. क्या एक भी ईमानदार आदमी तेलंगाना में नहीं है जो इन चोरों का गिरबान पकड़ सके? करना है साहब, अगर नहीं करेंगे तो नहीं होगा. डिजिटलाइजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स होनी है. डिजिटलाइजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स नहीं हुआ. कब करेंगे, कब करेंगे? सर, आर्काइव्स डिपार्टमेंट, we have an archives department. Archives department has all the details of temple lands, details of masjid lands, details of dargah lands, details of mat ya mutka land, sab kuch hai. Sir, now, in those days before independence, all the farmans, all the orders, all the muntakabs are in Persian, Farsi Zaban mein. Sir, all the officials in the archives department who know Persian are retiring. So through you, I request the government, kindly give an order. All the Persian records of mosques, of temples, of mutts, of dargahs should be translated in Telugu or Urdu or English. If we lose those people, we will lose the documents. That is very important. Kindly take a serious note of this demand which I am making. It's a very serious issue, sir. Sir, I am coming with a constructive suggestion, sir. यह बहुत जरूरी है सर. मैं उम्मीद करूंगा कि आप मेरी इस बात पर जरूर गौर करेंगे, औकाफी जायदादों का तहफ्फुज करेंगे. Sir, finally, sir, I am coming towards my conclusion. And before concluding, sir, once again, sir,
I would like to thank the TRS government, the Chief Minister KCR साहब, मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का दर्जा दिया रियासत तेलंगाना में। हिंदुस्तान में कौन सी ऐसी रियासत है बताइए? अरे हमारी तेलंगाना वो रियासत है जहां पे उर्दू दूसरी सरकारी जबान है। यह खुद इस बात की इसका सबूत है कि उर्दू वालों से मोहब्बत है। उर्दू को मुसलमानों की जबान की नजर से ना देखें। उर्दू मीठी जबान है, सबकी जबान है, और उर्दू को सरकारी जबान का मौक़िफ़ दिया। मैं चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करूंगा कि मजलिस की नुमाइंदगी पर पूरे सरकारी कलेक्ट्रेट्स में, मिनिस्टर्स की पेशियों में, हर जगह उर्दू ट्रांसलेटर्स का उसी वक्त उन्होंने ऐलान किया और जियो निकाला और तखर्रुर भी हुआ। शुक्रिया। पैनल स्पीकर सर, आपने ये किया, इसके लिए शुक्रिया। लेकिन सर, जिस तरीके से ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन है हमारे पास, वैसी सेकेंड ऑफिशियल लैंग्वेज के इंप्लीमेंटेशन के लिए एक कमीशन बनाई, so that commission can monitor and see the proper implementation of Urdu. This is very important. अगर वो नहीं हो सकता तो sir, we have an official language commission, or we already have official language commission which sees that Telugu is implemented in all walks of life, in all offices. आप उसी ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन में एक उर्दू वाले का भी आप एक मेंबर के तौर पे ला दीजिए और ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन को बोल दीजिए कि यू हैव टू सी द तेलुगु एंड उर्दू बोथ टुगेदर इज इंप्लीमेंटेड इन द स्टेट। ये भी कर सकते हैं सर। थ्रू यू आई वुड लाइक टू मेक अ रिक्वेस्ट सर। वी हैव पब्लिक सर्विस कमीशन। अर्लियर वी हैड अ मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन देयर। टुडे पब्लिक सर्विस कमीशन में मुसलमान रुकन नहीं है। एक मुसलमान को डाल दीजिए सर। माइनॉरिटी कमीशन नीड्स टू बी कॉन्स्टिट्यूटेड। आई होप दैट माइनॉरिटी कमीशन विल बी कॉन्स्टिट्यूटेड। उर्दू एकेडमी नीड्स टू बी कॉन्स्टिट्यूटेड। एकेडमी कॉन्स्टिट्यूट करिए सर। आपके पार्टी के लोगों को ही दे दीजिए, किसको भी दीजिए, मगर देंगे तो ये वैकेंसीज फिल होंगे सर। हायर एजुकेशन काउंसिल इज देयर सर। देयर आर 2 वाइस चेयरमैन इन हायर एजुकेशन काउंसिल। वी कैन हैव 1 वाइस चेयरमैन एज अ मुस्लिम। इफ नॉट एज अ वाइस चेयरमैन, हैव अ मुस्लिम एज अ मेंबर इन हायर एजुकेशन काउंसिल सर। दीज आर the demands which will bring in a good name to the government. It is not no financial requirement is needed for this. तो हम ये मुतालबे रख रहे हैं आपके सामने। उर्दू के साथ इंसाफ कीजिए सर। उर्दू के पोस्ट है, उर्दू के पोस्ट डीएससी सेपरेट करते बोले थे, नहीं हुआ। डी रिजर्व करते बोले थे, वो भी करिए। हमारा मुतालबा क्या है sir? There are posts which are identified in Urdu schools for SC, STs and BCs. Sir, they are non-Urdu speaking people, sir. SC, ST, they don't know to write Urdu. Sir, they don't know to read Urdu. So we have to de-reserve those seats, bring in the open category and fill in those vacancies. Because of not filling those vacancies, the Urdu medium is suffering. I will go more broad on the subject when I speak on demands on school education, higher education. I will speak on this, sir. But जाते जाते ये अहम मसला था तो मैंने आपके सामने इस मसले को रखने की एक कोशिश की है। सर, जहांगीर पीरां की दरगाह के डेवलपमेंट के ताल्लुक से भी मैं याद दिलाना चाहता हूं कि ऐलान किया गया था, नहीं हुआ। लोकल्स अपने लैंड देना नहीं चाहते। ठीक है सर, वी शुड हैव अ मीटिंग, वी शुड सिट टुगेदर। कुछ आगे, कुछ पीछे, कुछ कम ज्यादा, पूरे प्रोजेक्ट में अगर कुछ कमी करना है तो कम करिए, मगर उस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट कीजिए।
Jahangir Piran. Sir, earlier we had made a request, sir, in this house of construction of new Hajj house. Land was also allotted, sir. Sir, in Congress in United Andhra Pradesh, 30 crores were sanctioned also for a new Hajj house construction. Sir, this house, Honorable Minister Saab knows, when Hajis come over here, they are facing lot of difficulties, sir. They are facing lot of difficulties, sir. Almost the entire building is half or more than half occupied by the offices. It's very less. Either you construct a new Hajj house, or if not, Honorable Panel Speaker, sir, in this house, Honorable Chief Minister Saab had promised and said that जो बिल्डिंग हज हाउस के बाजू में है वो बिल्डिंग को बनाते हैं, वो बिल्डिंग को बनाएंगे. आज तक नहीं हुआ, सर. माई सेल्फ, महमूद अली साहब, मिनिस्टर साहब, all of us we went and we visited, we inspected, sir. It is still there, sir. वो बिल्डिंग कमजोर हो रही है. सर, बिल्डिंग को आप कंप्लीट करवाइए. मेरा आपसे मुतालबा है, मेरी आपसे दरखास्त है और उम्मीद करता हूं कि आप इस पर भी जरूर, हुकूमत जरूर इस पर भी गौर करेगी, सर. और आगे बढ़ते हुए, कंक्लूड करते हुए, मैं ये मुतालबा भी कहूंगा कि अक़लियती नौजवान बिलखुसूस खवातीन की ट्रेनिंग के लिए एम्प्लॉयमेंट के स्कीम्स के तहत रोजगार से मरबूत कोई ट्रेनिंग के प्रोग्राम्स है तो उसको करने की मैं आपसे दरखास्त करूंगा. और आईएएस और आईपीएस की ट्रेनिंग के लिए भी मजलिस ने नुमाइंदगी की थी, तो ट्रेनिंग दी जा रही है. मैं पैनल स्पीकर के जरिए मुतालबा करूंगा कि सिविल सर्विसेज कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की ट्रेनिंग के सेंटर्स भी ओल्ड सिटी और हर डिस्ट्रिक्ट में आने चाहिए. Every district has to have, sir. So now we have come up with the Owaisi scholarship. Sir, Minority Finance Corporation can have a center wherein they train the students for appearing in IELTS exams, TOEFL exams, GRE exams, all these exams. We can do that. Why aren't we doing? We have sufficient funds, sir. We can do it, sir. Sir, मैं आगे बढ़ते हुए मैं ये भी जरूर कहूंगा कि अफजलगंज की मस्जिद के लिए आपने जो पैसा मंजूर किया है, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं. और फिर आपने, सर, दिस इज द जियो, सर. I was not able to find this geo, sir. Dated 19/2/2016, sir. This geo district work protection and coordination committee, sir. Sir, through you, I would like to send this geo to Honorable Minister Saab so that he can include one point in which where the collectors will monitor and send a report every month to the Minority Welfare Department, and they will monitor the rents also of the properties, sir. Sir, and I conclude by saying this, sir, a very important point which I want to bring to the notice of the government is that, sir, this is about the social welfare, the tribal welfare, backward classes welfare, sir. Sir, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सोशल वेलफेयर में अगर हम जो अलॉटमेंट हुआ है उसको देखते हैं तो वहां पे भी हो रहा है, खर्च भी हो रहा है. लेकिन सर, ऑनरेबल स्पीकर, सर, I would like to bring to the kind notice of the government about the BCs, sir. BCs का बहुत बुरा हाल है, सर. BCs के फंड्स एलोकेशन अगर हम देखते हैं, सर, 8 साल में the budget allocation has been 6,607.48, sir. And the expenditure, sir, Honorable Panel Speaker, sir, you would be surprised, sir. The expenditure is 417.57 only. The expenditure is very low. Sir, TSBC, Cooperative Finance Corporation, sir. Expenditure 230, entire 8 years, sir. TS Most BC Development Corporation, sir, 7.08, sir. Sir, Telangana Washerman Corp Society Federation Limited, 31.28. Construction of Dhobi Ghats, 14.85 only. Sir, if we have to see, sir,
in all this. Telangana Toddy Tappers Finance Corporation, Telangana Vadera Co-op Society Federation, Telangana Sangara Uppara Co-op Society, Telangana Valmiki Boya Co-op Society Federation, Telangana Krishna Balaji Posala Co-op, Telangana Bharat Raja Co-op Society Federation, Telangana Kumari Shiva Shalivahana Co-op Society, Telangana Medera Finance Corporation, Telangana Vishwa Brahmin Co-op Society Corporation, sir. Sir, यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो it is only 6.32. I hope that the government makes a note, sir. I have a list of many federation of BC, sir, where the allotment is zero also. BC's voice needs to be heard, sir. I stand, I scream for minorities, but now I think the time has come for Aimim to stand here and scream for BCs. BCs are backward classes. They have been neglected. They need an attention from the government. They need the funds to be released, sir. BCs are screaming and shouting, sir. They want to be heard. Kindly listen to the BCs. Kindly release the amount of backward classes. These federations have not been released, sir. In all 8 years, from 2014 to 23, sir, the total allocation was, I repeat, 6,607.48 crores. But the expenditure has been only 417.57, that is 6.32%. I hope and pray that the BC leaders rise to this occasion and make a demand to the government that BC funds are released, sir. Sir, under BC, sir, there is one category by name BCE. BCE. BC Corporation is not spending for BCA, BCB, BCC. So I can understand they will not spend for BCE also. I hope that government will make a note of this also and would spend the BC money also, sir. Sir, I have already made a request for State Public Service Commission for an appointment of Muslims, sir. And also, sir, in Higher Education Department also, I have made a request, sir. Once again, I am repeating, sir. And also, I have made a request for Official Language Commission, sir. Sir, I have also made a request, I am repeating once again, for start a scheme for Muslim entrepreneurs of the state, sir, to promote Urdu language, sir. A request to establish Urdu School of Excellence in each district with collaboration of Maulana Azad National Urdu University, sir. Sir, it is, I would also want to come on record and say that the prestigious Dairatul Marif is a renowned Arabic institution of Muslim world and internationally recognized for its work. I request the government to enhance the grant in aid for Dairatul Marif, sir. Sir, to develop, sir. Sir, I have one important point through panel speaker, sir. I want the Honorable Minister to please make a note, sir, to develop work properties in build, operate and transfer BOT mode. The government shall establish the State Work Development Corporation, on par with National Work Development Corporation by allocating some 500 crores for this developmental corporation, sir. So at least we can develop the work properties, sir. So provide livestock to Muslim community on par with backward classes, sir. Distribute land to Muslim farmers, as many of them either landless or working as farm laborers to earn livelihood, sir. Sir, I welcome that Dalit Bandhu is implemented. It is one of its kind. My party welcomed Dalit Bandhu, sir. But I request the government to please on the same lines have BC Bandhu, Minority Bandhu also, Muslim Bandhu also. If not that amount, at least give them 4 lakhs, 5 lakhs, sir. Not that much of amount. Or if not that, sir, 2000 दरखास्तें जो आए हैं, 2 लाख दरखास्तें जो आए हैं, उन पूरों को तो भी दे दीजिए फिलहाल. उनको तो भी दे दीजिए. लोग कह रहे हैं कि दलितों को 20 लाख दे रहे हैं, यहां पे 2 लाख दरखास्तों को नहीं दे रहे हैं. तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप
इस पर भी गौर करेंगे. प्रोवाइड फ्री पावर अप टू 250 यूनिट्स टू मुस्लिम बार्बर्स and Muslim dhobis, sir. So construct community hall and training centers on par with BCs to Muslims also. Provide benefits to BCE category, Muslims and schemes of BC welfare department, sir. Sir, I have made a request once again. I want to bring to the kind notice of the government registration office Ballagude में, Old City में लाइए, उर्दू एकेडमी को कॉन्स्टिट्यूट करिए, माइनॉरिटी कमीशन को करिए और CBCID की इंक्वायरी जल्दी खत्म करवाइए. और मैं ये बात कहते हुए अपनी तकरीर को खत्म करता हूं कि हम यहां जब आते हैं तो हम सिर्फ तनकीद करने नहीं आते, हम किसी से मरूब नहीं होते, ना हम किसी से डरते हैं, हम सिर्फ इज़ारे हक को बयान करते हैं. और हक इसलिए कि मुसलमान पिछड़ा हुआ है, मुसलमान पसमानदा है, मुसलमान कमजोर है. इसको आगे बढ़ाना हर हुकूमत की जिम्मेदारी है. और कोई मुल्क, कोई रियासत उस वक्त तरक्की याफ्ता होने का दावा नहीं पेश कर सकती जब तक कि उस मुल्क, उसके रियासत में रहने बसने वाले हर शहरी को तरक्की का हिस्सेदार न बनाया जाए. मजलिस मुसलसल नुमाइंदगी कर रही है और कामयाबियों की एक बड़ी फेहरिस्त है. हर हुक्मरान के सामने, हर हुकूमत के सामने हमने बेबाकी से मसाइल को रखा, ना सिर्फ रखा बल्कि लड़ा, जिद्दजहद की और कामयाबियां हासिल की. आने वाले कल में भी हम यहां आते रहेंगे और हक के लिए लड़ते रहेंगे, हुकूमतों को मजबूर करेंगे हमको सुनने के लिए, हमारे मसाइल को हल करने के लिए. आई थैंक यू वेरी मच ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी सर. थैंक यू वेरी मच सर.